हेलो गाइज, सो बेसिकली लाइक मोस्ट ऑफ द कॉमेडियंस मैं भी एक इंजीनियर ही हूँ, ऐसा मत समझना, क्योंकि आपने वो कहावत तो सुनी ही होगी, समझदार व्यक्ति वही है जो दूसरों की गलतियों से सीखे। जी, तो बीच में एक दीदी थी अनन्या पांडे जी करके, वो अपने स्ट्रगल की बातें बता रही थी कि उन्होंने अपने करियर में अपनी लाइफ में बहुत स्ट्रगल किया है। नहीं, एग्री दीदी किया होगा, लेकिन आप बता कैसे रहे हो आम आदमी को? नहीं मतलब आपने कितना भी स्ट्रगल किया हो, आम आदमी की तरह 10 से 15 हजार रुपए की नौकरी के लिए लोकल ट्रेन में जाके लोगों की बगले, कांधे वाले मुंह और खट्टी खट्टी डकारे तो आपने सुन ही नहीं होगी। और भाई साहब, अगर उस दिन नसीब इतना खराब हुआ कि किसी की शर्ट बगल से फटी हुई निकली, ओए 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 ओए, फिर तो जो नाक के बाल और बगल के बाल की किस हो जानी है ना भाई साहब, मतलब जिसके नाक का बाल है उसको निर्वाणा मिलना है, निर्वाणा। कोरोना क्या, जिंदगी में कोई बीमारी नहीं होनी है भाई को। जी, तो मेरा नाम है असीम सिद्धवानी, मैं रहता हूँ अंबरनाथ में और मेरा शॉप है CST में। तो डेली ट्रेवल करते करते ना मैंने एक चीज देखी कि लड़कियां बोल रही है लड़के काट रहे हैं, लड़के बोल रहे हैं लड़कियां काट रही है, लेकिन जो सच में काटा है ना किसी ने अगर भाई साहब, वो है रेलवे गवर्नमेंट। नहीं मतलब जैसे ही ट्रेन में चढ़ोगे ना तो आपको पता चलेगा, एक दीदी अनाउंसमेंट करती रहती है, इस ट्रेन में पहले और आखिरी कंपार्टमेंट में 7 सीट वरिष्ठ नागरिक के लिए रिजर्व्ड है, और वो 7 सीट होती है उधर अंदर कोने में। नहीं दीदी, मैं इधर 23 साल का होके एक पैर पे खड़ा हूं, दूसरे का हाथ पकड़ के, तो वरिष्ठ नागरिक को अंदर भेजूं कैसे? वो चढ़ तो जाएगा, अंदर जाएगा कैसे? तो देना है तो आप उनको पूरा कंपार्टमेंट दो रिजर्वेशन में, लेकिन आप उसमें भी काटोगे जैसे आपने विकलांगों का काटा है। नहीं, उनको आपने कंपार्टमेंट दिया है एग्री, लेकिन किधर दिया है? बीच में। नहीं, स्टेशन पे जिस हिसाब से भीड़ होती है ना भाई साहब, इधर नॉर्मल व्यक्ति चढ़ता है तो वो विकलांग होके उतरता है, तो विकलांग चढ़ेगा कैसे? उनको देना एकदम साइड में दो ना। अगर आपको प्रोवाइड करनी है तो किसी को क्यों काट रहे हो यार सबका? प्लीज नहीं काटो। तो ऐसे ही ट्रेवल करते ना, एक दिन मैं सुबह को ट्रेन में चढ़ा और मेरा दिल दुख गया भाई साहब, इतना दिल दुखा क्या बताऊं। नहीं, अभी आप लोग में से कोई सोच रहा होगा इसका ब्रेकअप हुआ रहेगा। नहीं भाई, हम सिंधी आदमी, हम वी वांट ओनली मनी, नो हनी, नो गर्लफ्रेंड, नथिंग, ओनली मनी, ओनली धंधा। ट्रेन में चढ़ा, देखता हूं भाई साहब जीन्स कंपार्टमेंट में लेडीज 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 लेडीज, और सामने लेडीज कंपार्टमेंट में सीट खाली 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 है। ये देख के मैं चढ़ा, मैंने अपना फोन निकाला और अपने पंडित जी को फोन किया। हेलो पंडित जी, अरे ये जो शादी के टाइम पे हम कसमें खाते हैं, सातों जन्म साथ रहने की, वो लोकल ट्रेन में भी लागू है क्या? क्यों नहीं? मतलब इधर भाई देखो, जब भी हम चढ़ता इधर पत्नी अपने पति के साथ आके बैठ जाती है इधर लोकल ट्रेन में, और यही अगर घर पे झगड़ा होगा तो बोलेंगे मैं घर छोड़ के जा रही हूँ, मैं घर छोड़ के जा रही हूँ। ऐसे नहीं करो ना यार। तो ये मेरी बात सुन के यहाँ पे एक दीदी बैठी थी अकेली, क्या कर रही थी मुझे नहीं पता, मुझे ऐसा लगा कि मुझे देख रही है, वो हंसना शुरू हो गई मेरी बात पे, मुझ पे नहीं। तो ये देख के यहाँ पे आंटी जो अपने पति के साथ बैठी थी, ओए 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 भाई साहब, बौखला गई, एकदम बौखला गई। उठी, साली मैं तो कसम खा के बैठी हूँ, तू तो बिना कसम खाए बैठी है, चल उठ। इनके डिस्कशन में सीट खाली हो गई, मैं जाके बैठ गया, क्योंकि आप लोकल ट्रेन में कुछ भी सोच सकते हो लेकिन खाली सीट कभी नहीं छोड़ सकते हो। जी, तो ऐसे ही ट्रेवल करते करते ना एक बार मैं स्टेशन पहुंचा, वापस आ रहा था और मुझे मिल गए मेरे मामा जी स्टेशन पे। और भाई साहब वो एकदम अलग लेवल के इंसान है, एकदम अलग लेवल के। मतलब हम ट्रेन में चढ़े, हमने देखा कि सीट नहीं है, और बैठना जरूरी है यार, हमारा शरीर देखो। देखा तो सामने वाले कंपार्टमेंट में सीट खाली है। मैंने कहा मामा चलो। हम जैसे ही पहुंचे डोर तक और ट्रेन चालू हो गई, तो हम वापस आ गए। देखा सामने, मामा सीट नहीं है। मामा ने ऐसे कैसे? मैंने बोला मामा सीट नहीं है यार, कैसे चलेगा, उधर खाली है, ऐसा क्यों? मामा ने बोला यहाँ देख बेटा। और भाई साहब देखा तो यहाँ पे वो कंपार्टमेंट है जिसमें लेडीज और जेंट्स अटैच है। मतलब हम जैसे ही यहाँ पे खड़े थे ना, तो एक चाचा जी खड़े थे। चाचा, मैंने कहा चाचा जी आपको बैठना है, आप बैठोगे? बोला बेटा मेरे को तो सीट थी, मैं खुद खड़ा हूं। मैंने बोला क्यों? बोला बेटा आंखों की खुशी के सामने टांगों के दर्द की कोई कीमत नहीं होती। एक से एक ठरकी है भाई साहब, एक से एक ठरकी। मैं खड़ा था और मुझे उस दिन पता चला कि सबसे बदकिस्मत इंसान ट्रेन में वही होता है जो कैरियर के नीचे खड़ा होता है। नहीं भाई साहब, जैसे ही कोई भी स्टेशन है, भाई साहब
भाई साहब, अरे भाई साहब इतने में ऐसा कैसे घुसाते हैं, मैं वहां सीखा हूं जी, सच में मैं वहां सीखा हूं। ऐसे करते करते आ गया थाने, और थाने आते ना इंसानियत के नाते जो से प्यारे प्यारे बंदे लोग बैठे रहते हैं ना, वो उड़ जाते हैं जो CST से खड़े उनको सीट देने के लिए। लेकिन इस बार हमारा पाला निठल्लों से था, तो मेरा भी दिमाग खराब हो गया, नहीं उठे। मैंने कहा भाई साहब उठिए प्लीज। बोला नहीं, हम नहीं उठेगा, हम रोज ट्रेवल करते हैं। बोला ऐसा कैसा? तो मेरे मामा ने बोला बेटा शांत, जरूरी नहीं है कि हर बार में हमको अपना दिमाग गर्म करना है। मतलब बोला तू हट बेटा इधर आ। मुझे ये साइड किया, मामा जी यहाँ पे आए। क्या हुआ? बोला रुक तो सही। उन्होंने ऐसे अपना पैंट एडजस्ट करते करते ऐसे टर्न हुए, और फिर भाई साहब जो गरम हवा छोड़ी ना उन्होंने, उस दिन मैं लोकल ट्रेन में घर बैठ के नहीं लेट के आया था। और उस दिन के बाद से मामा की इस करामात की वजह से मुझे थाने तक तो रुकना ही नहीं पड़ता है, क्योंकि लोग मुझे घाटकों पर भी सीट देते थे। थैंक यू सो मच गाइस, दिस वाज माय टाइम। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग अ लवली ऑडियन्स। लोकल 11:04 मुंबई छत्रपती शिवाजी महाराज टर्मिनस करिता 12 डब्यांची जलद लोकल आहे। ही लोकल डोंबिवली, दिवा, ठाणे, मुलुंड, भांडूप, विक्रोली, घाटकोपर, कुर्ला, दादर, भायखला स्टेशनांवर थांबेल।